तो गाइस ये हमारे पास 36 इंची का पोलर कंपनी का पंखा है। और गाइस इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये चलते चलते झटके मारना स्टार्ट कर देता है। थोड़ी देर चलेगा सही और फिर थोड़ी देर गर्म होने के बाद गाइस इसमें झटके स्टार्ट हो जाते हैं, यानी कि जैसे कि अब गिरा। तो गाइस इसको खोल के चेक करेंगे कि क्या प्रॉब्लम है। और गाइस अगर हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो गाइस वीडियो करते हैं स्टार्ट। देखिए गाइस इसके हमने सारे पेज खोल लिए। अब इसको पंखे को हम खोल लेते हैं। और गाइस ये देखिए गाइस हमने ये खोल लिया है। और गाइस इसको भी हम निकाल लेंगे बाहर को, इसके स्टेटर को। ये देखिए गाइस ये हमने पूरा पंखा खोल लिया है। और गाइस इसके बेरिंग तो ख़राब है ही हैं, और साथ में गाइस इसकी अंदर की शीट लूज़ हो रही है। ये गाइस ये हम आपको दिखा देते हैं, इसके अंदर की शीट लूज़ हो रही है। जो बेरिंग साइज़ है ना इसका लूज़ हो रहा है। ये देखिए हम गाइस इसको ऐसे बिठा देंगे और ऐसे निकाल लेंगे। ये देखिए गाइस इसमें इसके बेरिंग कवर एकदम लूज़ है, इस वजह से ये हमारा झटके मार के चल रहा है। ये देखिए गाइस, नहीं तो ये बेरिंग टाइट होना चाहिए। और गाइस टाइट के कारण ही हमारा बेरिंग एकदम स्मूथली चलता है और झटके मार के चलता नहीं है। तो गाइस हम एक तो इसमें थोड़ी सी आवाज़ भी हो रही है, ये देखिए। और गाइस इसके हम दोनों बेरिंग भी चेंज कर देंगे। और गाइस इसमें हम कट लगा देंगे छेनी से, ताकि इसमें हमारा बेरिंग एकदम टाइट जाए। तो गाइस हम इसमें बेरिंग चेंज कर देंगे और इसको शीट को टाइट कर देंगे गाइस। हम इसमें बेरिंग शीट इसकी टाइट करेंगे, हम छेनी से इसमें कट लगाएंगे गाइस। अब हम ये देखिए गाइस हम किस तरीके से कट लगा रहे हैं। ये देखिए गाइस हमने सारे में इसमें कट लगा दिए हैं। ये देखिए आपको हम दिखा सकते हैं इसके। ये देखिए गाइस सब जो इसके अंदर बेरिंग एकदम टाइट जाए। गाइस हम इसमें बेरिंग डाल देंगे। ये हमारा बेरिंग है एक नंबर और 2 नंबर। गाइस इसमें 1 नंबर का बेरिंग डलेगा, हम इसमें डाल देते हैं। ये देखिए गाइस ये 1 नंबर का बेरिंग है और एकदम टाइट ही डलना चाहिए गाइस। लूज डलेगा तो ये झटके मारने लगेगा। ये देखिए गाइस इसको ठोकने के बाद थोड़ा सा हम एल्फी इसमें बॉन्ड डाल देंगे, ताकि एकदम टाइट हो जाए। ये देखिए गाइस इसमें आराम से डालना है बॉन्ड, ताकि बेरिंग के अंदर ना घुसे, यानी कि बॉडी के कोने कोने पे जाए। यह इसके अंदर नहीं घुसना चाहिए एल्फी, नहीं तो ये बेरिंग जाम हो जाएगा। ये साइड में हम एल्फी पहुंचाएंगे, ताकि हमारा बेरिंग बॉडी में एकदम फिट हो जाएगा। इस थोड़ी देर हम सूखने देंगे और फिर इसको पंखे को फिट करेंगे गाइस। हम इसमें दूसरा नया बेरिंग डाल देंगे 2 नंबर का। इसमें 2 नंबर का बेरिंग डलेगा। ये देखिए गाइस ये भी एकदम अटक के चल रहा है गाइस। अब हम इसको ये देखिए गाइस ये भी इसकी गोलियां कट रही हैं, आवाज कर रहा है गाइस, इसलिए हम चेंज कर रहे हैं इसको। और गाइस ये हम नया बेरिंग डाल देंगे, 2 नंबर का बेरिंग है। ये भी गाइस हमारा एकदम टाइट ही गया है, ये लूज नहीं है इसमें। अब हम इसको भी फिट कर देंगे इसके अंदर। और गाइस एकदम साफ सुथरा करके करना है। गाइस हम इसको भी निकाल लेंगे 1 नंबर के बेरिंग को जो इसमें लगा हुआ है। ये देखिए गाइस हमारा ये निकल चुका है। अब हम इसको फिट कर देंगे इसमें। ये भी हमारा सूख चुका है गाइस। पहले हम इसमें फिट कर देंगे इसको अच्छी तरह। इसको पहले साफ को रेगमाल से अच्छी तरह घिस लेंगे। ये थोड़ा सा इस पे जंग आया हुआ है, इसको अच्छी तरह घिस के फिर फिट करेंगे गाइस। रेगमाल से अच्छी तरह इसका जो साफ पे जंग है वो निकाल लेंगे, जो अच्छी तरह ये फिटिंग हो जाएगा।
अब हम इसको इसमें सेट करके देखेंगे ये लूज तो नहीं है गाइस। गाइस इसमें भी हमें कट मारने पड़ेंगे, थोड़ा सा ये भी लूज है, इसमें कट मार के रेती से फिर इसको फिट करेंगे। ये देखिए किस तरीके से हम कट मार रहे हैं इसमें। गाइस इसमें ना तो शाफ्ट में लूज होना चाहिए बेरिंग, ना कवरों में लूज होना चाहिए। अगर बेरिंग लूज होके चलेगा तो झटके मार मार के चलेगा, झटके मारेगा ऐसा लगेगा कि पंखा नीचे का ही गिर जाएगा झटके मार मार के। और झटके मारने से इसका नट कट जाता है, नट कटने के साथ ही पंखा भी गिर सकता है, गिरने की संभावना होती है गाइस। अब गाइस इसको हम फिट कर देंगे। ये देखिए गाइस एकदम फिट हो गया। अब इसके ऊपर का कवर फिट कर देंगे, रोडर पहले रोडर लगाएंगे फिर इसके कवर को लगा देंगे। ये गाइस हम उसके ऊपर का कवर फिट कर रहे हैं। अब इसके सुराख मिला लेंगे ताकि हम नट लगा सके। इसके सुराख यहाँ पे बैठ रहे हैं गाइस। ये देखिए गाइस हमारा पंखा फ्री हो चुका है। अब हम इसमें नट कस देंगे गाइस। गाइस पेचकस से टाइट करने के बाद थोड़ा प्लास से भी टाइट कर देंगे हम, ताकि एकदम पूरा परफेक्टली टाइट हो जाए। पेचकस से इतनी जान नहीं लगती जितना प्लास से एकदम सही टाइट हो जाता है। ये देखिए गाइस एकदम हमारा फ्री एकदम पंखा घूम रहा है। अब हम इसमें कनेक्शन कर देंगे। गाइस हम फिट करने के बाद इसकी मोटर चेक करेंगे। कभी कभार ऐसा होता है इसको फिटिंग करने पर हमारे पंखे के पेपर जड़ जाते हैं और फिर उसमें करंट आने लगता है। तो गाइस हम इसकी मोटर को पहले चेक करेंगे। और ये देखिए गाइस हमारी मोटर एकदम ओके बोल रही है। उसका बॉडी शॉर्ट भी चेक कर लेंगे। ये देखिए गाइस बॉडी शॉर्ट भी ओके है इसका। अब हम इसके कनेक्शन करके फिटिंग कर देंगे। और गाइस इसमें हम नया कंडेंसर लगाएंगे क्योंकि इसका कंडेंसर वीक हो चुका है। ये देखिए गाइस ये हमारा ऑयल वाला कंडेंसर है। हम पाउडर वाला कंडेंसर लगाएंगे इसमें और इसमें फिर फिटिंग कर देंगे गाइस। ये देखिए गाइस हमने इसके कनेक्शन ओके कर दिए हैं। अब हम इसको चेक करा के दिखाएंगे कि एकदम ये कैसे चल रहा है। ये देखिए गाइस हमने ओके कर दिया एकदम चला के। एकदम ये साइलेंट चल रहा है और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ना आवाज़ की है ना झटके की है। और गाइस हम थोड़ी देर इसको चला के देखेंगे और फिर चेक करेंगे। गाइस इसको हमने बहुत देर चलाया मगर इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आई, इसमें एकदम ओके है ये। आई होप कि आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें गाइस।